डियर स्टूडेंट्स, आज हम एक केमिकल रिएक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें ये मेरे पास में एक टेस्ट ट्यूब है और टेस्ट ट्यूब में आपके पास में डाली गई इसमें जिंक डस्ट यानी कि जिंक का चूर्ण। और देखो, अब पहले अपन डाइल्यूट HCl के साथ में इसकी केमिकल रिएक्शन करवाते हैं और देखते हैं, देखिए क्या होता है, कौन सी गैस निकलती है और किस तरीके से केमिकल रिएक्शन होती है। तो देखिए प्यारे विद्यार्थियों, ये देखो केमिकल रिएक्शन हुई है जो तीव्र बुदबुदाहट के साथ में हाइड्रोजन गैस निकल रही है। और हाइड्रोजन गैस कैसी गैस होती है भाई, जब इसको सूंघते हैं तो तीखी गंध आती है। और यदि इसके पास में आप जलती हुई तीली लेकर जाएंगे तो वो देखो किसके साथ में भाई, फटफट की ध्वनि के साथ में जलेगी। देखना आप, ये देखो ये कौन सी ध्वनि के साथ में जली है, फटफट की ध्वनि। और ये कौन सी ध्वनि थी भाई, पॉप साउंड था, ये पॉप ध्वनि थी। तो इस तरीके से आपने आज हाइड्रोजन गैस की पॉप ध्वनि सुनी। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।